शीत दिन में ठंडा काश सर्दी जदि हो छुआ गोटू नहीं बड़ पर्यंत समस्ते आपको खाई पारे। आज आम बनवा होममेड कफ सिरप। प्रथम अँला आउ टे अदा को लेकिन हल्का टिके रोस्ट करनी चूल्हा उपर, चोपा छड़ी भल भाव ग्राइंड कर दिंतु। गोटे चामच घी दिंतु तावारे, तापर मिक्सचर को ढाली दिंतु। हलदी गोलमरच गुंड गुड़ देकी भल भाव रांधतु। गुड़ दे पानी छाड़देव सेमती पाणिया पाणिया अठाड़िया टाइप रही आप काढ़ी ठंडा करनी। जेकोसी आप जार एयरटाइट कंटेनर रखिपारे, बहुत दिन रही है, जमा भी खराब ही न था। ठंडा काश होता निश्चिंत गोटे चामच खातु, छुआ मान अधा चामच दिंतु।